ये क्या वॉशिंग मशीन आ गई हॉस्टल में हम लोगों के लिए। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग। तो आज जा रहा हूँ मैं बालों की कटिंग कराने। वैसे तो मैं यहाँ भोपाल में कराता नहीं हूँ, अपने होम टाउन राज से ही करा के आता हूँ भोपाल आने से पहले, लेकिन अभी काफ़ी टाइम हो गया है और जाने का भी कोई आसपास प्लान नहीं है, तो फिर क्या ही किया जाए, लेकिन करवाना तो पड़ेगा ही। तो बस पहुँच जाते हैं, कटिंग करा के निकले तो सोचा सब्जियाँ भी ले ली जाएँ, और सब कुछ ख़त्म भी हो चुका था। तो बस बगल में एक सब्जी का मार्केट है, वहाँ से सब्जी लेते हैं और बस निकल जाते हैं अपने हॉस्टल को। हॉस्टल पहुंच के देखता हूँ तो ये क्या वॉशिंग मशीन आ गई हॉस्टल में हम लोगों के लिए। अब तो बढ़िया है। फिर रूम पर पहुंच जाते हैं और अब हम इस ब्लॉग को भी यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।